بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا نیکسٹ ٹاپک ہے انٹیگریشن بائی پارٹس. انٹیگرلز فائنڈ کیے, یہ سمپل فنکشنز کیے, فار ایگزامپل الجبرائک فنکشنز, ایکس اسکوئر, ٹریگنومیٹرک فنکشن, سائن کاز, سیکنٹ, ایٹی سی. لیکن اب یہاں پر اس سیکشن میں یہ گیون ہے کہ اگر آپ کو انٹیگرنڈ میں پروڈکٹ آف ٹو فنکشنز گیون ہو تو پھر آپ نے کون سا پروسیجر آپ نے اپلائی کرنا ہے. فار ایگزامپل اگر یہ انٹیگرل آپ نے ایوالویٹ کرنا ہو تو آپ کیا کرو گے, ایکس انٹو سائن ایکس, ایکس انٹو ای پاور ایکس, ایکس انٹو نیچرل لاگ آف ایکس. تو اس طرح کے انٹیگرلز کو سالو کرنے کے لیے ایک ٹیکنیکس ہے جس کو انٹیگریشن بائی پارٹس کہتے ہیں, ہم وہ یوز کریں گے. تو یہ انٹیگریشن بائی پارٹس کا جو فارمولا ہے یہ ہم ڈرائیو کر سکتے ہیں ود دا ہیلپ آف پروڈکٹ رول. آپ کو یاد ہوگا ڈیریویٹوز میں ہم نے پروڈکٹ رول پڑھا ہے, وہاں پر کیا ہوتا ہے ہم دو فنکشنز کے پروڈکٹ کا ڈیریویٹو فائنڈ کرتے ہیں. فار ایگزامپل یہاں پر گیون ہے کہ اگر آپ کو دو فنکشنز گیون ہو ایف اور جی تو ان کا ڈیریویٹو ود ریسپیکٹ ٹو ایکس ایکول ہوتا ہے ایف انٹو ڈیریویٹو آف جی پلس جی انٹو ڈیریویٹو آف ایف. ہم اس کو اس طرح ریڈ کرتے ہیں کہ اگر ایف فرسٹ فنکشن ہو اور جی سیکنڈ فنکشن ہو تو ہم کہتے ہیں کہ دی ڈیریویٹو آف دا پروڈکٹ آف فرسٹ اینڈ سیکنڈ دیز ٹو فنکشنز از ایکول ٹو فرسٹ فنکشن انٹو ڈیریویٹو آف دا سیکنڈ فنکشن پلس سیکنڈ فنکشن انٹو ڈیریویٹو آف دا فرسٹ فنکشن. پھر یہاں پر اس ایکویشن میں جی کے ڈیریویٹو کو ڈینوٹ کیا گیا ہے جی پرائم سے اور ایف کے ڈیریویٹو کو ڈینوٹ کیا گیا ہے ایف پرائم سے. ٹھیک ہے, یہ جو ایکویشن ہے تو یہ ایکویشن اس کو اس طرح لکھا گیا ہے کہ ایف آف ایکس انٹو جی پرائم آف ایکس پلس جی آف ایکس انٹو ایف پرائم آف ایکس. پھر اس ایکویشن نمبر 50 کو اس فارم میں لکھا گیا ہے, دیکھیں یہ ایف آف ایکس انٹو جی پرائم آف ایکس کو آپ ایک سائڈ پہ لکھ دے اور پھر یہ جو جی آف ایکس انٹو ایف پرائم آف ایکس ہے اس کو لیفٹ سائڈ پہ شفٹ کر دے. تو ایکویشن نمبر 50 کو ہم اس فارم میں لکھ سکتے ہیں کہ ایف آف ایکس انٹو جی پرائم آف ایکس از ایکول ٹو ڈیریویٹو آف ایف آف ایکس انٹو جی آف ایکس مائنس جی آف ایکس انٹو ایف پرائم آف ایکس. اب آپ اس ایکویشن کو انٹیگریٹ کر دیں with respect to x, taking integral integrating this equation with respect to x. ٹھیک ہے, تو اس کا انٹیگرل دیکھیں, انٹیگرل آف ایف آف ایکس انٹو جی پرائم آف ایکس ڈی ایکس آ جائے گا اور اسی طرح اس ٹرم کا انٹیگرل آف ڈی بائی ڈی ایکس انٹو ایف آف ایکس جی آف ایکس آ جائے گا اور اسی طرح مائنس انٹیگرل آف جی آف ایکس انٹو ایف پرائم آف ایکس آ جائے گا. ٹھیک ہے, تو اس کو آپ اس فارم میں آپ نے لکھ دیا, انٹیگریٹ کر دیا. اب دیکھ یہاں پر یہ جو ایکویشن ہے یہ جو ٹرم ہے یہ ہے ڈیریویٹو آف ایف آف ایکس انٹو جی آف ایکس اور یہاں پر ہے انٹیگرل. تو یہ انٹیگرل اور ڈیریویٹو ایک دوسرے کے ساتھ یہ ختم ہو جاتے ہیں تو ہمیں مل جائے گا ایف آف ایکس انٹو جی آف ایکس اور مائنس integral of g of x into f prime of x g aa jayega. So this means that the integral of f of x into g prime of x dx is equal to f of x into g of x minus g of x into f prime of x dx. So ye hamare paas ek formula aa gaya, integration by parts ise hum kehte hain. Ab yahan par ye isko thoda sa aur bhi simplified form mein likhna chahte hain. کہتے ہیں کہ اگر آپ ایف آف ایکس کو یو سی ڈینوٹ کریں اور جی آف ایکس کو وی سی ڈینوٹ کریں تو پھر ڈی یو جو ہے یہ ایف پرائم ایکس ڈی ایکس کے برابر ہوگا, کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ ڈیفرنشل آف دا ڈیپینڈنٹ ویریبل از ایکول ٹو ڈیریویٹو آف دا ڈیپینڈنٹ ویریبل ان ٹو ڈیفرنشل آف دا انڈیپینڈنٹ ویریبل. دیکھ یہ اسٹیپ اگر میں یوں ایکسپلین کر دوں کہ اگر یو f of x کے برابر ہو
इसका डेरिवेटिव डी यू बाय डी एक्स, यू का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स, इस साइड का भी डेरिवेटिव आप ले विद रिस्पेक्ट टू एक्स, इसका भी डेरिवेटिव ले विद रिस्पेक्ट टू एक्स, एफ का डेरिवेटिव हम इसको डिनोट करते हैं बाय एफ प्राइम ऑफ एक्स, ठीक है, और फिर इस डी यू को हम लिख सकते हैं, अगर आप ये डी एक्स उस साइड पे मल्टीप्लाई करें, एफ प्राइम ऑफ एक्स इनटू डी एक्स, तो देख यहां पर u इज इक्वल टू एफ ऑफ x है, तो डी यू एफ प्राइम ऑफ x dx होगा, v इज इक्वल टू g ऑफ x है, तो dv बाय सिमिलर मेथड dv जो है ये g प्राइम ऑफ x इनटू dx के बराबर आ जाएगा। अब ये आप रिप्लेसमेंट कर दें इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में आप ये सब्स्टिट्यूट कर दें, तो देखें f ऑफ x की जगह यहां पर u आ जाएगा और g प्राइम x dx की जगह dv आ जाएगा, f ऑफ x की जगह u, g ऑफ x की जगह v और माइनस g ऑफ x की जगह v और f प्राइम ऑफ x dx की जगह du। तो ये हमारे पास फार्मूला बन गया इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स के लिए। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में मतलब ये फार्मूला हम कब यूज करते हैं कि जब हमें इंटीग्रेंड में, इंटीग्रेंड अंडर द इंटीग्रल साइन जो फंक्शन होता है, इफ दैट फंक्शन इज द प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस, तो फिर हम इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स अप्लाई करते हैं। इस यहां पर आपने इस बात का ख्याल रखना है कि असल में इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में भी दो फंक्शंस होते हैं कि एक एफ ऑफ एक्स है और एक जी ऑफ एक्स है, तो इसको अगर हम फर्स्ट फंक्शन कहें और जी ऑफ एक्स को सेकंड फंक्शन कहें, तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स को हम वर्ड्स में यूं एक्सप्लेन कर सकते हैं कि देखिए इंटीग्रल ऑफ फर्स्ट फंक्शन इनटू ये जो जी का डेरिवेटिव है इसको आप एज अ सेकंड फंक्शन कंसीडर कर लें, तो इंटीग्रेशन ऑफ फर्स्ट फंक्शन इनटू सेकंड फंक्शन विद रिस्पेक्ट टू एक्स इज इक्वल टू फर्स्ट फंक्शन एफ ऑफ एक्स इनटू इंटीग्रल ऑफ द सेकंड फंक्शन, तो g प्राइम ऑफ x का इंटीग्रल जो होगा वो g ऑफ x आ जाएगा, माइनस इंटीग्रल साइन इंटीग्रल ऑफ सेकंड फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ द फर्स्ट फंक्शन, ठीक है, ये होगा इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। देखिए इंटीग्रल ऑफ फर्स्ट इनटू सेकंड, दिस इज इक्वल टू फर्स्ट फंक्शन इंटीग्रल ऑफ द सेकंड फंक्शन माइनस इंटीग्रल साइन इंटीग्रल ऑफ द सेकंड फंक्शन इनटू डेरिवेटिव ऑफ द फर्स्ट फंक्शन, दिस इज इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। अब यहां पर आपने इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में ये बात जहन में आप ये रखेंगे कि किस फंक्शन को हम यूजुअली हम मतलब फर्स्ट फंक्शन ले सकते हैं, फर्स्ट फंक्शन आपने कोशिश ये करनी है कि आप उस फंक्शन को फर्स्ट फंक्शन लेंगे जिसका डेरिवेटिव ये जो दूसरा जी है इसके मुकाबले में जल्दी वैनिश होता हो। वैनिश होने का मतलब यह है कि देखिए हमारे पास है एक्सपोनेंशियल फंक्शन, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, तो इसका आप डेरिवेटिव ले, तो इसका डेरिवेटिव क्या आता है, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव ये आता है ई पावर एक्स, तो वही फंक्शन फिर से आ जाता है। अगर आप इसका दोबारा डेरिवेटिव ले तो फिर ई पावर एक्स आएगा, फिर से डेरिवेटिव ले थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव ई पावर एक्स आएगा, अगर इसका आप 10 times 100 times 1000 times भी आप डेरिवेटिव लेंगे तो ई पावर एक्स ही आएगा, ठीक है, तो देखिए इसका डेरिवेटिव वैनिश नहीं हो रहा। अगर आप इसके मुकाबले में अगर आप अलजेब्रिक फंक्शन ले, फॉर एग्जाम्पल सिंपल मैं ये लीनियर आइडेंटिटी फंक्शन ले लेता हूं x, तो इसका फर्स्ट डेरिवेटिव आता है 1, ठीक है, और अगर अब मैं दोबारा डेरिवेटिव लूं इसका, दोबारा अगर आप डेरिवेटिव ले तो
the second derivative will be the derivative of one. और डेरिवेटिव ऑफ वन क्या है, वो है जीरो. तो देखिए अगर हम एक्स लेंगे तो इसका सेकेंड डेरिवेटिव हमारे पास ये जीरो बन जाता है. फर्स्ट डेरिवेटिव लीनियर फंक्शन है तो इसका फर्स्ट डेरिवेटिव कांस्टेंट होगा और सेकेंड डेरिवेटिव जीरो होगा. इस तरह क्वाड्रेटिक फंक्शन का सेकेंड डेरिवेटिव कांस्टेंट आएगा और थर्ड जीरो होगा. ठीक है, इस तरह क्यूबिक फंक्शन का थर्ड डेरिवेटिव कांस्टेंट होगा और फोर्थ का डेरिवेटिव जीरो होगा. तो इनके डेरिवेटिव्स, ये अलजेब्रिक फंक्शन जो है, इनके डेरिवेटिव्स कंपैरेटिवली, मतलब ये ई पावर एक्स के मुकाबले में, ये मैं सिंपल एक एग्जांपल दे रहा हूँ, इसका डेरिवेटिव वैनिश हो रहा है, ई पावर एक्स का डेरिवेटिव वैनिश नहीं हो रहा. तो अगर अंडर द इंटीग्रल साइन, अगर आपको प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस गिवन हो, उसमें एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन है और दूसरा ये अलजेब्रिक फंक्शन है, तो आपने फर्स्ट फंक्शन आपने अलजेब्रिक लेना है, मतलब आपने वो फंक्शन लेना है जिसका डेरिवेटिव उस दूसरे फंक्शन के मुकाबले में जल्दी वैनिश होता हो. ठीक है, फिर आपने ये देखना है कि ये तो फर्स्ट फंक्शन है, ये सेकंड है. तो इनिशियली हम क्या करते हैं कि हम इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में हम फर्स्ट फंक्शन को उसी तरह ही लिख देते हैं. ठीक है, लेकिन ये जो सेकंड फंक्शन होता है इसको हम इंटीग्रेट करते हैं, इसको हम इंटीग्रेट करते हैं. तो आपने सेकंड फंक्शन ऐसा फंक्शन लेना है जिसको इंटीग्रेट करना आसान हो, मतलब जिसको जिसका इंटीग्रल फाइंड करना पॉसिबल हो, जो पॉसिबल हो. इस प्रोडक्ट में दो बातें हैं, फर्स्ट फंक्शन हम वो लेते हैं जिसका डेरिवेटिव इस दूसरे के मुकाबले में जल्दी वैनिश होता हो, और सेकंड फंक्शन हमारी ये कोशिश होती है कि हम वो फंक्शन सेलेक्ट करेंगे जिसको इंटीग्रेट करना कंपैरेटिवली इजी हो, मतलब इसके मुकाबले में आसान हो, तो वो हमारा सेकंड फंक्शन होगा. तो ये रूल है कि आपने फर्स्ट कौन सा चूज करना है और आपने सेकंड फंक्शन कौन सा चूज करना है. ये फिर एक्सरसाइज में और ये क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस सिचुएशन में आपने फर्स्ट कौन सा लेना है और सेकंड कौन सा लेना है. अच्छा, एक और बात, अगर इस प्रोडक्ट में इस तरह के फंक्शंस आ जाए, इस तरह के दो फंक्शंस आ जाए जिन दोनों का इंटीग्रल भी पॉसिबल हो, उनका हम इंटीग्रल भी फाइंड कर सकते हैं और उनका डेरिवेटिव दोनों का डेरिवेटिव वैनिश भी नहीं होता, तो फिर वहां पर आप फ्री हैं, आप किसी भी फंक्शन को फर्स्ट और किसी को भी आप सेकंड ले सकते हैं, वहां पर फिर ये रिस्ट्रिक्शन नहीं है. अगर ऐसा सिचुएशन हो कि दोनों फंक्शंस का डेरिवेटिव वैनिश नहीं होता, फॉर एग्जांपल ई पावर एक्स है और साइन एक्स है, तो साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस पर डेरिवेटिव साइन पर कॉस पर साइन पर कॉस पर साइन रिपीटेडली, ये खत्म नहीं होता. और ई पावर एक्स है तो इसका डेरिवेटिव ई पावर एक्स ई पावर एक्स ई पावर एक्स, ये भी खत्म नहीं हो रहा. तो ना साइन का डेरिवेटिव खत्म हो रहा है, ना ई पावर एक्स का डेरिवेटिव खत्म हो रहा है, वैनिश नहीं हो रहा. और साइन का भी इंटीग्रल हमारे पास माइनस कॉस है, ई पावर एक्स का भी इंटीग्रल ई पावर एक्स है, दोनों को इंटीग्रेट करना भी आसान है. तो यहाँ पर अब आप की मर्जी है, ई पावर एक्स को फर्स्ट लेते हैं, साइन को सेकंड लेते हैं, या ई पावर एक्स को आप फर्स्ट फंक्शन लेते हैं और साइन को फर्स्ट लेते हैं और ई पावर एक्स को सेकंड लेते हैं, मर्जी आपकी, यहाँ पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है. इसमें फिर एग्जांपल नंबर वन हम चेक करते हैं कि एग्जांपल नंबर वन में यहाँ पर एक क्वेश्चन सॉल्व हुआ है, वो देख लेते हैं. देखिए एग्जांपल नंबर 5.4.1 Evaluate the integral x into e power x dx. तो देखिए ये दो functions का product है, x और e power x का. तो जैसे मैंने discuss किया कि ये दो functions है, तो हमारी कोशिश यही होती है कि हम first function वो वाला function ले जिसका derivative vanish होता हो जल्दी, और second हम वो लेंगे जिसको integrate करना possible हो. तो देखिए आप x अगर को आप x को देखे और e power x को देखे, तो x का डेरिवेटिव वैनिश होता है, e पावर x का वैनिश नहीं होता. तो हम x को फर्स्ट फंक्शन लेंगे और e पावर x को सेकंड फंक्शन लेंगे.
ठीक है, तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में इंटीग्रल ऑफ ई पावर एक्स इंटू ई पावर एक्स डी एक्स विल बी इक्वल टू देखिए फर्स्ट फंक्शन एक्स इंटू इंटीग्रल ऑफ द सेकंड फंक्शन, तो ई पावर एक्स का इंटीग्रल ई पावर एक्स आ जाता है माइनस इंटीग्रल साइन इंटीग्रल ऑफ ई पावर एक्स तो इज अगेन यहां पर ई पावर एक्स आ जाता है एंड डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, तो डेरिवेटिव ऑफ एक्स इज वन और फिर डी एक्स, तो ये स्टेप आ जाता है। अब नेक्स्ट स्टेप में एक्स इंटू ई पावर एक्स को यहां पर नीचे लेके माइनस साइन और यहां पर अंडर द इंटीग्रल हमारे पास है ई पावर एक्स, तो ई पावर एक्स का इंटीग्रल है ई पावर एक्स, जब इंटीग्रल इवैल्यूएट हो जाता है तो हम कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन यहां पर लिख देते हैं। सेकंड इन्होंने यहां पर ये डिस्कशन की है कि इवैल्यूएट द इंटीग्रल बाय द मेथड मेथड ऑफ इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, अगर इस तरह की इंटीग्रल्स गिवन हो ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट और एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर अंडर द रूट, तो जैसे कि हमने कहा कि हमारी कोशिश ये होती है कि हम फर्स्ट फंक्शन वो लें जिसका डेरिवेटिव वैनिश होता हो और सेकंड वो लेंगे जिसका इंटीग्रल जिसको इंटीग्रेट करना पॉसिबल हो आसान हो। अब फॉर एग्जांपल ये एग्जांपल 5.4.2 में ये पार्ट गिवन है ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट, इसको आप इंटीग्रेट कर दो ठीक है, तो डायरेक्टली तो इसका इंटीग्रल पॉसिबल नहीं है, इसको हम इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स से सॉल्व करेंगे, लेकिन इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में हमने कहा था कि प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस गिवन होगा, तो अगर ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट को आप एक फंक्शन कंसीडर करें तो इसके साथ प्रोडक्ट में वन यहां पर अवेलेबल है वन, वो वन दूसरा फंक्शन है, तो इस इंटीग्रल को हम कंसीडर कर सकते हैं कि दिस इज द इंटीग्रल ऑफ द प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन, वन एक फंक्शन हो गया और ये दूसरा फंक्शन हो गया। अच्छा फिर इस तरह के जो इंटीग्रल्स होंगे ये अक्सर ये जो एक्सप्रेशन है ये कहीं ना कहीं दो स्टेप्स बाद या तीन स्टेप बाद ये इंटीग्रल ये एक्सप्रेशन अपीयर होता है, इस तरह का ये जो एक्सप्रेशन है ये अपीयर होता है, तो जब भी आप इस तरह के इंटीग्रल को सॉल्व करेंगे तो आपने स्टार्ट में ही इस इंटीग्रल को आई से डिनोट करना है, आई का मतलब है इंटीग्रल, ये उसका स्टार्टिंग लेटर है, तो इंटीग्रल उसको हम नॉर्मली हम आई से डिनोट करते हैं, जरूरी नहीं कि आप आई से डिनोट करें, आप कुछ और भी कैसे लिख सकते हैं आई के जगह, लेकिन फॉर्मली ये बुक्स में अक्सर इसको आई से डिनोट किया जाता है ठीक है। अच्छा अब देखिए ये जो इंटीग्रल है यहां पर मैंने आपसे कहा कि इसको हम कंसिडर करते हैं कि दिस इज द प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन, यहां पर एक फंक्शन है वन विच इज अ कांस्टेंट फंक्शन और दूसरा फंक्शन है ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द स्क्वायर रूट, ये रेडिकल है। अच्छा अब हम इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स में हम क्या करते हैं हमने डिस्कस किया कि हम सेकंड फंक्शन वो लेते हैं जिसको इंटीग्रेट करना आसान हो, तो ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट का इंटीग्रल तो हमें नहीं पता, अभी तक जितने भी फार्मूले हमने 5.1 और 2 में डिस्कस किए हैं उसमें इस तरह के एक्सप्रेशन का जो फार्मूला है ना शायद हमारे पास अवेलेबल नहीं है या इजी भी नहीं है कि इसको आप इजीली डायरेक्टली इसकी जगह कोई आप इसका कोई आंसर लिख दे कि दिस इज द इंटीग्रल ऑफ ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट, तो कंपैरेटिवली अगर हम देखें एक फंक्शन वन है और दूसरा है ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट, तो वन को इंटीग्रेट करना आसान है और ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट का डेरिवेटिव हम इजीली ले सकते हैं बाय पावर रूल, तो देखिए हम इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स यहां पर इस पर अप्लाई करते हैं ये जो इक्वेशन आता है यहां पर तो ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट को चूंकि इंटीग्रेट करना मुश्किल है तो इसको हम लिख देते हैं, इसको हम कंसिडर करते हैं फर्स्ट फंक्शन और इसके साथ यहाँ पर जो वन है उसको हम कंसिडर करते हैं सेकंड फंक्शन, तो देखिए इक्वल होगा फर्स्ट फंक्शन ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट इज फर्स्ट फंक्शन और इंटीग्रेशन ऑफ वन इज एक्स, देखिए इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड फंक्शन इंटीग्रेशन ऑफ वन इज एक्स माइनस इंटीग्रल साइन integration of 1 is x and derivative of a square minus x square under the root, a square minus x square under the root ka derivative kya hai,
देखिए डेरिवेटिव ऑफ आप फाइंड करें ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर पावर वन और टू का, इसका डेरिवेटिव लें तो इसका डेरिवेटिव बाय पावर रूल वन ओवर टू को आप कोएफिशिएंट में लेके और फिर आप ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर के पावर को डिक्रीज कर दे बाय वन, तो वन ओवर टू माइनस वन जब आप डिक्रीज करेंगे बाय वन तो ये माइनस वन ओवर टू बन जाएगा। एंड फिर डेरिवेटिव आप ले बेस फंक्शन का, ए स्क्वायर का डेरिवेटिव तो जीरो होगा चूंकि ए कांस्टेंट है, और माइनस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव होगा माइनस टू एक्स। फिर ये टू इस टू के साथ कट जाएगा और हमारे पास डेरिवेटिव ऑफ ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट ये आ जाएगा एक माइनस एक्स डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट। तो देखिए फर्स्ट फंक्शन ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट एंड डेरिवेटिव ऑफ सेकंड वो है एक्स माइनस इंटीग्रल साइन, डेरिवेटिव ऑफ वन इज एक्स एंड सॉरी इंटीग्रल ऑफ वन इज एक्स एंड डेरिवेटिव ऑफ ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर द रूट इज माइनस एक्स बाय ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है, अच्छा अब यहाँ पे ये जो x है और ये x है ये मल्टीप्लाई होके x स्क्वायर हमें दे देंगे, ये माइनस और ये माइनस मल्टीप्लाई होके ये प्लस आ जाएगा। तो ये स्टेप आ गया x into a square minus x square under the root plus x square by a square minus x square dx। अच्छा अब ये जो इंटीग्रल है ना इसको भी सॉल्व करना थोड़ा सा मुश्किल है, तो यहाँ पर हम थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन करते हैं। देखिए ये एक्सप्रेशन हम ऊपर जनरेट कर सकते हैं अगर आप ए स्क्वायर को ऐड कर लें और ए स्क्वायर को आप सबट्रैक्ट कर लें। देखिए यहाँ पर आप ए स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर कर दें या आप यहाँ पे लिख सकते हैं इसको आप यू लिख दें, ये माइनस साइन अगर आप रहने दें तो, या आप बस ए स्क्वायर और माइनस ए स्क्वायर आप ये नेक्स्ट स्टेप में इस तरह आ जाएगा दिस इज इक्वल टू ये एक्सप्रेशन अपनी जगह पे आ जाएगा और प्लस यहाँ पर ये वही एक्सप्रेशन होगा प्लस इंटीग्रल ऑफ इस एक्स के साथ मैं लेता हूं माइनस ए स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर और प्लस एक्स स्क्वायर। मैंने ए को एड और सब्ट्रैक्ट किया यहां पे डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर डीएक्स। फिर नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे इन दोनों को कंबाइन करिए माइनस ए और प्लस एक्स नेक्स्ट स्टेप में, तो ये एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर होगा एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप में ये आ जाएगा इस तरह, इसको हम यू लिख सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में नेक्स्ट स्टेप में इसको आप यू लिख दें ये एक्सप्रेशन अपनी जगह पे होगा ये x into square root of x ये अपनी जगह पे होगा ये अपनी जगह पे आएगा ये एक्सप्रेशन प्लस यहां पे इसको मैं लिख सकता हूं फिर इसको हम यू लिख दे ये माइनस a को मैं अगर यहां पर कर दूं तो ये प्लस बन जाएगा अगर इस तरह मैं लिखूं यू लिख सकता हूं। ठीक है, तो नेक्स्ट मैं ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर लिख सकता हूं नेक्स्ट स्टेप में ए स्क्वायर
डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर हम लिख सकते हैं दिस एंड माइनस ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय दिस लिख सकते हैं, लेकिन इन दोनों से मैं माइनस कॉमन लेता हूं तो माइनस आप बाहर लिख दें, ठीक है, तो ये माइनस ए प्लस ए बन जाएगा और ये प्लस एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर बन जाएगा डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर डी एक्स इस फॉर्म में आ जाएगा। फिर देख यहां पर तो ये a बाय ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर आ जाता है और देख यहां पर इसका पावर वन है इस एक्सप्रेशन का और इस एक्सप्रेशन का पावर वन और टू है, ये सिंप्लीफाई हो जाएंगे तो यहां पर ये आ जाएगा ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर पावर वन और टू, या आप इसको यू लिख सकते हैं कि दिस इज एक्चुअली ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर पावर वन और टू प्लस वन और टू। तो ये जो एक वन और टू पावर है ये इसके साथ कट जाएगा तो हमारे पास सिर्फ रह जाएगा ए स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर पावर वन ओवर टू, तो ये इक्वेशन हमारे पास आ जाता है, ठीक है। अच्छा ये एक्सप्रेशन आ जाता है। अब जैसे शुरू में हमने कहा था कि ये एक्सप्रेशन रिपीट होगा तो ये जहां से हमने स्टार्ट किया था वही एक्सप्रेशन आ गया, तो इसकी जगह आप नेक्स्ट स्टेप में माइनस आई, यहाँ पर ये माइनस साइन और इसकी जगह आप आई लिख दें, लेफ्ट साइड पे भी आई है और यहाँ पर भी आई है और यहाँ पर ये जो ए स्क्वायर है ये कॉमन है तो ये आप इस इंटीग्रल से बाहर ले गए तो इंटीग्रल डी एक्स बाई ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर रूट आ जाएगा, ये माइनस आई और एक आई यहाँ पे है, एक आई यहाँ पे है तो ये माइनस आई इसको आप लेफ्ट साइड पे लेके ले आए तो ये i प्लस आई टू आई बन जाएगा, टू आई इज इक्वल टू एक्स इंटू ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर अंडर रूट और प्लस ए स्क्वायर। अब ये जो साइन इनवर्स x बाय a आया है ये हमने 2.2 में आप देखे क्वेश्चन नंबर 3 में हम सॉल्व कर चुके हैं कि दिस इंटीग्रल इज इक्वल टू साइन इनवर्स x बाय a प्लस c, फिर चूंकि हमें क्या चाहिए i की वैल्यू चाहिए तो डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय 2, दोनों साइड्स को आप टू पे डिवाइड कर दे, ठीक है, यू विल गेट द रिक्वायर्ड आंसर। अब देखिए डिवाइडिंग बोथ साइड बाय 2 सो आई इज इक्वल टू एक्स इंटू ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर बाय 2 प्लस ए स्क्वायर बाय 2 साइन वर्स एक्स बाय ए प्लस सी बाय 2, तो ये है रिक्वायर्ड आंसर।